One good move makes all the difference. The best way to predict future is to create it. Take a move. Create a future. Join Shobhit University. As a young citizen of India, armed with technology, knowledge, and love for my nation, with a vision of transforming India into a developed nation, I'm joining Shobhit University. What about you? Sir, I'm here. Okay. Honorable Professor Ranjit Singh, the Vice Chancellor of Shobhit University, Gangu. Today's keynote speaker, Professor Pankaj Gupta, Dean Career Services at O.P. Jindal University, Global University, Sonipat. All directors, deans, head of departments, faculty members, and participants, a very good afternoon and welcome to this session. Shobhit University was established in 2013 with a mission to promote learning in Indian tradition with an international outlook and a motto of empowering nation through education. I, Dr. Tarun Kumar Sharma, on behalf of Shobhit University family, takes this opportunity to welcome the keynote speaker, Professor Pankaj Gupta, and my co-panelist, Mr. Somprab Dubey, on this virtual platform to discuss extremely relevant topic of new national education policy 2020, that is Vision for India's Higher Education Institutional Restructuring and Consolidation. The fundamental principle of this new education policy is to recognize, identify, and foster the unique capabilities of each student. Learning should be holistic, collaborative, integrated, enjoyable, and engaging. We have to focus on our new generation as well-educated, not well-trained. The young generation must be well-educated with the learning of enjoy and engage process. The policy is aimed at transforming the Indian education system to meet the needs of the 21st century. The new policy seeks rectification and adoption of the collaborative approach in the higher education system. Though the new education policy 2020 seeks to bring a holistic change in the education system of India, its success depends on the will and way in which it will be implemented. So, to unfold the basic points on the aforementioned topic, today we are privileged to have Professor Pankaj Gupta with us. Professor Gupta is a global academic leader with successful professional experience of over 25 years as a professor, researcher, and an institution builder. Professor Gupta is currently a professor at Jindal Global Law School and Dean Career Services at O.P. Jindal Global University, Sonipat. Prior to rejoining Jindal Global University, he was the president, that is Vice Chancellor of IIHMR University, Jaipur. Professor Gupta is a PhD Fulbright Fellow, Certified Management Accountant, and attended an invited program in Harvard on Global Colloquium on Participant-Centered Learning, Fellow of ICAI, and an alumnus of Lucknow University and IIM Ahmedabad. He teaches courses and does research and consulting mainly in the areas of finance and accounting. He has earlier served in senior leadership positions in several top organizations worldwide, such as IIT Ghaziabad, IIM Kozhikode, Symbiosis University of Washington, SP Jain, Dubai and Singapore campus, among others. He was the founding director of two institutions, Symbiosis Bangalore and Educame Raffles. He also served as a co-chairman of Education Committee of PhD Chamber of Commerce and Industry for two successive terms. Professor Gupta is recipient of several prestigious awards, including the Fulbright Fellowship by USIEF, Most Innovative Idea in Management Education Award by IMC, Valuable Contribution to Profession Award by ICAI, and Rashtriya Shiksha Gaurav Award by CEGR, among others. As an expert resource person, he has been regularly invited by eminent professional and government bodies such as UPSC, AICTE, Fulbright Commission, Niti Aayog, Tanning Commission, to name a few.
Dr. Gupta is deeply interested in spiritually and ancient wisdom and loves to spend time in silence and meditation in the Himalayas. With this brief profile, as requested by Professor Gupta, I would like to request and invite Professor Gupta to reflect more focus on the webinar theme. Welcome, sir. Welcome on this virtual platform. Dr. Tarun ji, namaskar. And Dubey ji, namaskar. Ranjit ji, Garg sahab, Honorable Kumar Shekhar Vijayendra ji, सारे फैकल्टी मेंबर्स, डीन, डायरेक्टर्स, स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों को हमारा बहुत बहुत नमस्कार. एंड आई वॉज इन शोबिज यूनिवर्सिटी रिसेंटली. इट वॉज अ ग्रेट एक्सपीरियंस. मुझे बहुत ही अच्छा लगा और इस माध्यम से भी आप लोगों से कुछ शेयर करने का मौका मिल रहा है तो बहुत ही खुशी की बात है मेरे लिए. एंड दो आई बीन इन टच विद ऑनरेबल चांसलर कुंवर शेखर विजयन जी फॉर अ लॉन्ग टाइम और उनसे मैंने बहुत कुछ सीखा है और उनकी एक बात है जो हमेशा मैं कई बार उसको दोहराता भी हूँ जो वो कहते हैं जो उन्होंने कहा था मतलब बहुत सारी बातें बताई बट एक वो बात कहते हैं कि जो प्राप्त है वो पर्याप्त है. तो मैं इसी बात से बात शुरू करूंगा कि हमारे पास शिक्षा में हमारे पास क्या प्राप्त है और क्या वो पर्याप्त है कि नहीं. तो आपको याद होगा इज इट ओके आई स्पीक बोथ मिक्सचर ऑफ हिंदी एंड इंग्लिश. इज इट ओके. वंडरफुल सर. वेलकम वेलकम. और मेरी आवाज आ रही है आप तक? यस सर यस सर यस सर. चलिए बहुत खुशी की बात है. आज चांस ऐसा हुआ कि हमारे इंटरनेट फेल हो गया वो चल लाइट आइट सब यहाँ गायब थी. यू नेवर नो. तो फिर मैंने अपने फोन का वो लगाया पोर्टेबल हॉटस्पॉट. पहले मैं वेट करता रहा कि चलो भाई ठीक हो जाए बट देन हमने कहा चलो जी ऐसे चलते हैं. नो इशू सर. हैप्पी की आवाज पहुंच रही है आप तक. तो व्हाट आई वुड लाइक टू से दैट हमारी जो पहले की जो इंडियन शिक्षा प्रणाली जो थी उसमें अपनी बहुत सारी अच्छाइयाँ थी और साथ में जैसे साइंटिफिक रेगर जो आजकल की वेस्टर्न प्रणाली में आ गई है वो थी एम्बेडेड थी लेकिन उस तरह से डॉक्यूमेंटेड जिसको जैसे वेस्ट जो है कहीं को कहता बताओ शो मी द प्रूफ अदरवाइज यू नो वी आर नॉट विलिंग टू बिलीव दैट. और यहाँ पे क्या था देयर वर लॉट ऑफ थिंग्स व्हिच आर ऑलरेडी एम्बेडेड इन अवर करिकुलम इन अवर वे ऑफ लाइफ इन अवर फेस्टिवल्स एंड ईच एंड एवरीथिंग. तो लोग कई बार कहेंगे साहब ये होली के टाइम ये आग क्यों लगती है ये ऐसा क्यों होता है ये दिवाली के टाइम सफाई क्यों कराई जाती है. बट वी ऑल नो हु नो लिटिल बिट ऑफ आवर कल्चर कि भाई इसके पीछे जो चीजें हैं आई डोंट वॉन्ट टू गो इन टू दोज डिटेल्स अदरवाइज थोड़ा सा टॉपिक भटक जाएगा. हर चीज सोच समझ के ही कुछ उसमें था और एक जो मॉडल ये था पहले के टाइम में कि ईच एंड एवरी वन इज अ सीड ऑफ अ यूनिक पॉसिबिलिटी. जैसे हमने देखा कि अर्जुन को हमने तीर चलाना सिखाया भीम को गदा सिखाया और तो ये नहीं रहता कि जिसकी जो क्षमता है जो जिस चीज का सीड ऑफ पॉसिबिलिटी उस तरह से हम करें. और साथ में जो मल्टी डिसिप्लिनरी की बात आ रही वो भी क्या थी कि जैसे लोगों को खाली तलवारबाजी में निपुण नहीं किया उनको घर के काम भी सिखाए गए और म्यूजिक भी सिखाया गया डांस भी सिखाया गया क्योंकि अलग अलग टाइम में अलग अलग माहौल में हमें किस चीज की जरूरत पड़े. और जैसा कि हम जानते हैं हमारा जो मॉडल है जैसे शिवा शक्ति यिंग एंड द यांग इड़ा एंड पिंगड़ा और मुझे पता है कि गंगो यूनिवर्सिटी में आपका ऑलरेडी बहुत अच्छा सेंटर भी चलता है योगा एंड अल्टरनेट मेडिसिन का जिसमें मेरा बहुत डीप इंटरेस्ट है. पहले मैं हमेशा अकाउंटिंग फाइनेंस में रहा बट लेटर ऑन व्हेन आई रियलाइज कि ये सब बहुत फेवर नकली सी चीजें होती है और जो रियल विद्या का जो बात है कि सा विद्या तो विमुक्त है कि आदमी को बिल्कुल लिबरेशन सा हासिल हो जाए कि भाई कुछ मिल गया कुछ हासिल हो गया वो चीज खाली अकाउंटिंग से पार नहीं होगी. तो फिर मैं थोड़ा इनर जर्नी में गया काफी अलग अलग जगह घूमा भटका और थोड़ा सा जैसे हम लोग एज तरुण जी वर शेयरिंग मैं काफी हिमालय वगैरह जाके शांति से काफी साइलेंस में रहा तो बहुत चीज समझ में आई. एंड देन आई आल्सो टीच कोर्सेज ऑन एंशिएंट विजडम सेल्फ अवेयरनेस एंड माइंडफुल लीडरशिप एंड लाइक दैट. सो कमिंग बैक टू द पॉइंट एक तो ये कि जो हमारे पास प्राप्त है उसी को हम कैसे संभाल करके चलें उसकी अच्छाइयों को लेके कैसे हम अपने परिवेश में उसको सामंजस्य करके क्योंकि
हिंदुस्तान एक अलग है, भारत भी एक अलग है। जो इंडिया के लिए ठीक है वो ठीक है भाई, उस तरह के भी आप लीडर्स बनाओ। एंड इफ यू टॉक अबाउट बिजनेस वी यू नीड टू हैव ऑल काइंड ऑफ पीपल, यू नो द पीपल हु आर वेरी स्मार्ट सेलर्स, somebody who are a strategic thinker, like you can say marketing and strategic branding kind of people, creative people for ad agencies and all that. And also you need to have people, you know, who can just, you know, roll their sleeve and, you know, get things going, like a very hardcore implementers. We need to have very good, you know, operations people and so on, very good thinker. And nowadays you also see that we have big data, blockchain, machine learning, artificial intelligence, algorithms, and all these things are required. But if you feel that all these knowledge can be given to one individual, I think it is next to impossible. So we need to find out that what is the your interest level. हम लोग बार बार इन बातों को कहते हैं कि साहब वो पैशन के हिसाब से काम करो, ये करो, लेकिन वो पैशन निकले कैसे, ये भी एक समस्या आती है। तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी इसके ऊपर काफी फोकस कर रही है। एक तो है कि मल्टी डिसिप्लिनरी की तरफ आपको मल्टीपल एंट्री एंड एग्जिट पॉइंट दिए जाएं। और जैसे मैं विदेशों में, कई देशों में गया, ऑलमोस्ट 52 कंट्रीज, तो मैंने एक चीज देखी कि वहां पे कोई स्टिग्मास बहुत कम होते हैं। मान लीजिए एक बंदे ने कहा चलो लेट मी टेक अ ब्रेक फॉर वन ईयर, तो पीपल एंड द सोसाइटी विल नॉट फ्राउन अपॉन देम, अरे भाई ये क्यों ब्रेक ले रहा है। कोई कह रहा चलो लेट मी गो एंड हैव अ राउंड ऑफ द कंट्री साइड, लेट मी एक्सप्लोर माई लाइफ। But you know, such kind of options are not available here, unfortunately, in our country. We will say, "Nini, bachcha ji, unka jo hai 21 tak ye ho jaye." And more so, lot of emotional blackmail to our young girls. Kare bhai, is time tak inko padha do, fir inki shaadi kar do, fir ye wo. But all this thing has to change. If we really feel that we are a country which is having a demographic dividend, so we also really have to understand that what our youth want, what our society want, what India want, and what world wants. And with that way, not only creating the individuals who are only focused on a narrow domain. I must say that, okay, if you somebody is going for, you know, computer science engineering, so okay, you go deep into it, but also have other perspective as well. Cloud computing kya hai, algorithms kya hai, आर ईव्यूज, इन सबको भी जानना। एंड प्लस ऑल्सो ये जानना कि दैट यू विल बी नॉट ओनली जस्ट अ कोडर इन योर लाइफ, यू विल ऑल्सो बी रिक्वायर्ड टू डू लॉट ऑफ वर्क थ्रू पीपल। वॉट कैंड ऑफ पीपल मैनेजर यू आर, एंड इन दैट रिगार्ड वॉट गुड ह्यूमन बींग यू आर। सो इन दैट वे द लेवल ऑफ योर ओन सेल्फ अवेयरनेस, लिविंग इन द मोमेंट। I see young students and they are, you know, just in the first year and they are very much worried, अरे मेरा placement कहाँ होगा, fourth year के बाद क्या होगा। फिर वो जो भैया और दीदी लोग बना लेते हैं senior लोगों को, अरे अरे वो भी वी इनसिक्योर है, वो भी सब इनसिक्योरिटी इन बच्चों के मन में भर देते हैं, अरे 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 ये कर लो जी, यहाँ पे ये कर लो, इससे ऐसे होता है वैसे होता है। बट क्वेश्चन ये है कि देन वॉट काइंड ऑफ कल्चर आर वी गोइंग टू क्रिएट। अगर हम एक कल्चर क्रिएट करें, कल्चर ऑफ अबंडेंस, where anything is possible, you know, किसी पंडित जी ने तो बताया नहीं कि भाई आपको पढ़ के खाली नौकरी ही करनी है। Why you have to be only a job seeker? You can also be a job giver. You can be a social entrepreneur also. And I know some people who are great in maths and now they have set up the music academy. Yesterday some headhunter called me. They keep calling. तो एक ने कहा कि हम लोग एक बहुत बड़ा म्यूजिक स्कूल आ रहा है, उसके लिए आप कोई किसी डायरेक्टर या वाइस चांसलर को बताइए। So I'm happy that India is developing so well, and there are situations, there were opportunities which were not available earlier. Now they're getting available. Now I was also talking to Honorable Chancellor, and we were discussing that, you know, this whole model of the teaching universities, the research universities, and if there are less than 3,000, then what they have to do and all that. I think these things are not very tenable. Because if you look at an institution which are like IIM or maybe look at MDI, which may not have 3,000 students, but they are centers of excellence. They are creating something for the class. And then there will be institution which will create something for the mass. But question ye ki jo mass hai wo bhi fasa hua usi cheez mein, ki wo bhi wahi cheez karna chahta hai,
उसको भी 12 लाख की नौकरी चाहिए, भाई क्यों चाहिए? देयर हैज टू बी मॉडल. जैसे मैं जब भी शोभित यूनिवर्सिटी गया तो आई वॉज सो प्लीजेंटली हैप्पी टू सी द स्टूडेंट्स वर वेरी हैप्पी एंड द फीस यू नो हैज बीन डिलिबरेटली केप्ट वेरी लो बिकॉज ऑनरेबल चांसलर एंड द यूनिवर्सिटी बिलीव दैट वी हैव टू गिव द बेस्ट ROI टू द स्टूडेंट्स. तो अभी तो हम लोग खाली बात करते थे FMS दिल्ली यूनिवर्सिटी का, इट इज गिविंग अ ग्रेट ROI. But I believe the Shobhit University also gave very good ROI, and not only ROI, but also great learning environment and also a real and genuine care to the student. So coming back to the point that even if the number may be less than 3,000, but there is no need that those institutions to merge, or they should acquire some institutions so that they can be tenable. So these kind of structural issues have to be relooked at. And like the way the AICT is now trying to give those kind of the graded autonomy, a similar kind of structure and things can be thought about. And another thing which is very important is, you know, the multiple level of entry and exit points. So of course, there is a possibility that you create a degree. Right now, our bachelors are mainly 3 years, but I think if you have to integrate with the world economy, especially the US kind of system, then there's a big demand that we have to also make our bachelor to 4-year bachelors. And, but it has to be understood that it is not like adding one more year, but creating a practicum for them. And that also I see that Shobhit University already has taken lead, where the students are already working in organization in the last year. So it is just a extension of that. Dubey ji, and Sharma ji, bataye main kuch zyada to nahi bol raha? Yeah, am I in the right direction? Yes, sir, you are moving in the right direction in very simple and, you know, understandable words. Please, sir. Dekho, bata dijiyega, kyunki professor logon ka aadat hota hai na ki wo bas bolte jaate hain. तो आप मेरे को बता देना, बीच में मान लो अगर कोई चीज में इधर उधर से भटक जाऊं कुछ हो, तो आप मेरे से सवाल भी पूछ सकते हैं, या तो आप ऐसा कर सकते हैं मुझसे सवाल पूछिए, मैं उसको जो भी आता है मेरे को आंसर, दैट आई कैन गिव यू. मैं थोड़ा सा ऐसे चलता हूं, प्लीज. तो मैं ये कह रहा था कि एक तो हो गया स्ट्रक्चर लेवल, कि हमें क्या स्ट्रक्चर बनाना है, कहां पे गवर्नमेंट शुड इंटरवीन एंड वेयर दे शुड नॉट इंटरवीन एट ऑल. एंड वी हैव आल्सो सीन दैट नॉट फॉर प्रॉफिट इज आल्सो अ मिथ. They must allow for-profit institutions. Otherwise, the institution have to find their own way. Like there are corporate-run organizations which they have created, the companies, infrastructure companies, facility management companies, bana karke wo cheez hoti hai. Look at, you know, organization like, you know, the Laureate, GUS, udhar na global university system. So they have also acquired universities and they are running in a different style. Place where I was the founding director, like Educom Raffles, they also had certain style. So why it is needed? Because the law is not allowing you in the normal way. So the law, which is non-functional, because you have to see, if some entrepreneur has invested 100, 200, 500 crores, so one is that only for legacy. Like when I was in Shobhit University, I saw that Babuji's photo was there in his loving memory, that university has been set up. So this university is different. It is not set up for money. It is set up for meaning. Main to ek course hi padhata hu jiska naam hai money to meaning. But there is a possibility that many other private players may not have this kind of mission to only contribute for the meaning. So unke liye bhi kuch hona chahiye. That is what I feel. So that in a logical way, maybe the recognition is there or not there. Aap yaad karein jab ISB shuru mein bana, तो कितना ह्यूमन क्राई हुआ, कह रही है जो नॉन रिकॉग्नाइज्ड है. इवन ऑन द AICT साइट आल्सो, जब आप जाते थे लिस्ट ऑफ नॉन रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन, तो उसमें ISB का पहला नंबर आता था. और वो देखिए FT20 लिस्ट में चला गया, इतना बड़ा उसने हमारा नाम किया, लेकिन सरकार के हिसाब से वो नॉन रिकॉग्नाइज था. अब शायद उन्होंने कुछ ठीक किया, लेकिन ISB वॉज ऑल्सो स्मार्ट. उन्होंने क्या किया कि भाई अप्रूवल आपको चाहिए 1 ईयर एंड अबव, 365 दिन. उन्होंने अपना कोर्स बना दिया 364 डेज, एक दिन कम कर दिया. तो देयरफॉर यू आर नॉट रिक्वायर्ड टू टेक परमिशन. तो व्हाट आई विश टू से कि जैसे हमारा जो IT सेक्टर लिबरलाइज किया और हमने अपना एक रीजनेबल नाम बनाया वर्ल्ड में, हालांकि आप उसमें भी अगर आप देखें तो वैल्यू चेन में बहुत ऊंचे नहीं है,
काफी कुछ सेकंड लेवल का काम हम लोग करते हैं, अभी भी जो हाई लेवल के काम होते हैं वो एक्सेंचर और मैकिन्जी इन सबके पास चले जाते हैं. स्टिल वी हैव डन वेरी गुड प्रोग्रेस इन द फील्ड ऑफ आईटी आईटी. और इसका पीछे एक सबसे बड़ा कारण था कि गवर्नमेंट ने उसको फ्री छोड़ा कि भाई चलो आप लोग करो. तो उसमें क्या होता है, द मार्केट फोर्सेस स्टार्ट प्लेइंग. अगर आप अच्छा डिलीवर कर रहे हो तो आपके पास नाम होगा, स्टूडेंट आएंगे, एंड द स्टूडेंट व्हेन दे कम एंड ज्वाइन यू दे ज्वाइन प्राइमरली एज अ कस्टमर. बट व्हेन यू रियली ट्रीट देम वेल, यू प्रोवाइड देम गुड एकेडमिक सपोर्ट, यू प्रोवाइड देम बोथ रिगर एंड रिलेवेंस, यू प्रोवाइड देम गुड करियर आउटकम, नॉट जस्ट प्लेसमेंट. करियर आउटकम तो ये होता है कि आपने किसी बच्चे को हायर एजुकेशन जाना है, मान लो उसको हार्वर्ड या येल में जाना है पढ़ने, तो आप उसको दो तीन साल जब भी उसको उसके लिए तैयार करो, सो दैट आपने उसके लिए ओपिनियन पीसेस लिखवा दिए, पेपर छपवा दिए उसके, उसको जीमैट जीआरई का स्कोर अच्छा दिला दिया, एल्स का टोएफल का स्कोर बनवा दिया, लेकिन उसको ये बता दिया कि हाउ टू डू सम सोशल प्रोजेक्ट्स सो दैट यू कैन क्रिएट वेरी गुड एंड कंपेलिंग लेटर ऑफ रिकमेंडेशंस. तो क्वेश्चन है कि जो बच्चा या बच्ची जो चाह रहे हैं उनको वो चीज क्रिएट कराई जाए. और ये भी नहीं कि साहब खाली आपको यही पढ़ना है, दिस इज इट, जैसे साइंस की बात कहती है. When I was director of Symbiosis, तो मैंने एक स्टडी कराई थी अंडर लीडरशिप ऑफ मिस्टर टी एन सेशन, who was a former chief election commissioner. तो हमने ये कराया था कि भाई what is in the mind of a terrorist. तो हमारे कुछ बच्चे थे Symbiosis Bangalore के, उन्होंने किया था स्टडी. तो उसमें निकला कि जो बच्चे वहाँ बैंगलोर वो जो हमारे टेररिस्ट के जो बंद थे वहाँ पे बैंगलोर जेल में वो टेररिस्ट, तो मालूम चला कि वो सारे 99% जो थे दे वर इंजीनियर्स. And it was very, very shocking to know. But उसमें फिर हमने स्टडी किया कि भाई ऐसा क्यों होता है, कि is there any connection in engineering and you know having some radical view. तो ये चीज हमें समझ में आई थी after talking to them, a focus group discussion और बाकी और लोगों से discussion करने के बाद, कि the moment you tell somebody this is it, this is the reality, तो ये बहुत ही खतरनाक बात है. एक है कि I am right, it is fine. But if you say only I am right, it is a very dangerous sign. So new education policy भी इन चीजों में बात कर रही है कि आप लोगों को broader perspective दो. जैसे एक बात मैंने पहले कही एक मीटिंग में बात बोली हुई है, वो बात मैं फिर बोलूंगा कि जैसे सरस्वती जी के भी आप देखें तो तीन चीजें हैं, एक वीणा है गान, फिर ज्ञान है वेद, और एक है ध्यान माला. तो इन तीनों का कॉम्बिनेशन क्या कहता है, कि गान ज्ञान और ध्यान तीनों का आप समावेश करें. ये नहीं कि आप खाली ज्ञान का समावेश कर रहे हैं, गान भूल गए और ध्यान मेडिटेशन और इनर जर्नी भूल गए. तो इन सब का हम समावेश करेंगे तो क्या निकलेगा उसका रिजल्ट, कि एक होलिस्टिक इंडिविजुअल निकलेगा. और उसको हम इससे भी निकालें कि साहब आई मी माई सेल्फ से हट करके तुम्हारा दुनिया के लिए क्या दायित्व है, अपनी सोसाइटी के लिए, अपनी यूनिवर्सिटी के लिए क्या दायित्व है, और आपको अपने से बियॉन्ड क्या काम करना है. और इन्हीं चीजों को जब हम आपस में देखते हैं तो ये सेम चीज फैकल्टी पे भी लागू होती है. इसलिए हमेशा ही जरूरी होता है एज पर द न्यू एजुकेशन पॉलिसी ऑल्सो, कि जो बर्ड ऑफ सेम फेदर्स फ्लॉक टुगेदर वाली जो बात है उसको हम थोड़ा डिस्टर्ब करें. कि मान लो फैकल्टी हमारा इंजीनियरिंग का बैठ रहा है, उसके साथ आप सोशल साइंस के बंदे को एक को बैठाइए, एक आप मैनेजमेंट वाले को बैठाइए, एक इकोनॉमिक्स के असिस्टेंट प्रोफेसर को साथ में बैठाइए. अदरवाइज होगा कि आप हर समय खाली वही इंजीनियरिंग वही बात चल रही है, साइन बीटा थीटा थर्मोडायनेमिक्स, तो उससे हटके फिर हम लोग क्या बात कर पा रहे हैं. प्लस प्रैक्टिकल लेवल पे जब बात करें तो हम लोग बच्चों को कहते हैं बच्चे बदलें, लेकिन बच्चों के पहले किसको बदलना जरूरी है, फैकल्टी का. फैकल्टी के पहले एकेडमिक लीडर्स का, डीन का, डायरेक्टर्स का, वाइस चांसलर्स का, बिकमिंग ए गुड ह्यूमन बींग, डेवलपिंग लॉट ऑफ यू नो लव एंड कंपैशन, तो वो फिर अपने आप ही आगे फ्लो होगा और वो चीज हमारी पढ़ाई में सामने आएगा. ये नहीं कि साहब दो बज गए जी बस आगे ही भागने का टाइम हो गया है, बच्चे ने कहा क्वेरी कर दी, कोई बात नहीं, लेट्स हैंडल दैट. या बच्चे को फोन दे दो कि बेटा मैं अभी जा रहा हूँ, कैन यू वुड यू माइंड कॉलिंग मी एंड आई एम देयर फॉर यू. वाली 20 बच्चे हैं और हमारे पास 10 टीचर हैं और हम कह रहे हैं कि साहब प्लेसमेंट नहीं हो रहा है. क्यों नहीं हो रहा है, व्हाई कांट वी डिवाइड टू टू चिल्ड्रन ईच एंड मेक श्योर कि दो दो बच्चों का हम करा दें. क्योंकि जब हमारा बच्चा जब जाता है कहीं पढ़ने तो हम उम्मीद क्या करते हैं, हम ये उम्मीद करते हैं कि साहब हमारा जो है बच्चों का बढ़िया पढ़ाई भी हो, बढ़िया प्लेसमेंट भी हो. तो किसी और का बच्चा आया है
तो उस लेवल की जो संवेदना हमें रखनी है, तो ये सब बातें मैंने थोड़ी सी बताई जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी की जरूर है, बट दीज आर वेरी कॉमन थिंग। और इनको करने के लिए कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं चाहिए, केवल एक सेंसिटिव हार्ट चाहिए, और उसके अलावा ये देखना है कि हाउ आई एम एडिंग वैल्यू इन वॉट एवर रोल आई हैव बीन गिवन। और अब एक बात आती है कि जैसे हम लोग जो स्ट्रक्चर की बात दुबे जी ने कही थी, तो स्ट्रक्चर में क्या है, द वे वी सिलेक्ट अवर एजुकेशन लीडर ऑल्सो, उसके ऊपर एजुकेशन पॉलिसी ने कुछ नहीं कहा है, लेकिन मैं इस पर कुछ कहना चाहूंगा। अभी होता क्या है, जैसे आप एजुकेशन लीडर जो चुने जाते हैं, डीन है, डायरेक्टर है, वाइस चांसलर है, तो आप ये देखते हो कि हाँ बताओ जी कितने लंबी पेज की आपकी सीवी है, 30-40 पेज की है, अच्छा कितने पब्लिकेशन, कितने आपके बुक, कितने साइटेशन, हाउ मेनी पीएचडी स्कॉलर हैव यू प्रोड्यूस्ड, या कितना आपका फीडबैक है, कितना एमडीपी किया है। डू यू एग्री विद मी शर्मा जी, दुबे जी बताइए। हाँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये जरूरी नहीं है, बिल्कुल जरूरी है, लेकिन उसके साथ आवश्यक क्या है कि टीम वाले आपने कोई काम नहीं देखे कि भाई उसने टीम कुछ लीड किया है कि नहीं, हाउ व्हाट इज द लेवल ऑफ इमोशनल क्वोशेंट। कई बार जैसे देखा गया कि जो लोग खुद एचआर पढ़ाते हैं उनके खुद के एचआर रिलेशन बड़े बुरे से हो जाते हैं, एचआर ओबी, मतलब आई एम जस्ट मेकिंग अ जनरल कमेंट, इट इज नॉट टू बी जनरलाइज इन दैट वे। तो कई बार ये होता, फाइनेंस वाला आदमी उसके फाइनेंस बहुत बुरे, चिराग तले अंधेरा वाला, एक सीधा जीता जाता एग्जाम्पल मैं आपके सामने बैठा हूँ, मेरे पता है कितने पैसे इधर पड़े हैं, सब मर गए और ध्यान ही नहीं दिया है इन्वेस्टमेंट इन सब आइटम का। तो क्वेश्चन ये है कि जो जिंदगी कह रही है उसको हम पूरी तरह से जी लें, और न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से भी इशू ये है कि बच्चे को अलग अलग मौके दो, उसके अंदर जो सीड ऑफ पॉसिबिलिटी है उसको चमकने का मौका दो, और जो आपको एजुकेशन लीडर लेने भी हैं वो आप सेल्फ अवेयर लीडर लो, एंड द पीपल हु ऑल्सो हैव एक्सपीरियंस इन लीडिंग ऑर्गेनाइजेशंस। आई वॉज पार्ट ऑफ सम यू नो एग्जीक्यूटिव फर्म हु इंटरव्यूड मी मेनी इयर्स बैक, एंड आई वॉज टॉप 5 इन दैट लिस्ट बाय अ वेरी लीडिंग फर्म। उसने उन्होंने क्या कराया था मैं बताता हूँ, कॉर्न फेरी थी वो कंपनी, उन्होंने बड़े सारे वो टेस्ट कराए, वो डिसीजन मेकिंग सर्वे, मैनेजरियल स्टाइल सर्वे, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन, स्ट्रेटजिक थिंकिंग। तो मैं सोचा था क्या ये सब करा रहे हैं, बट लेटर ऑन दे रियलाइज्ड, मतलब आई रियलाइज दैट दे आर वेरी इंपॉर्टेंट। तो उसमें वो लोग सिचुएशन देते हैं, जैसे आप लोग बच्चों को देते ना क्विज देते हो कि ये क्विज दी, एंड देन दे विल चेंज द सिचुएशन, कहेंगे यू हैव ओनली 3 सेकंड टू रिस्पॉन्ड, तो वो किया फिर कहेंगे नो सिचुएशन इज रॉन्ग, नाउ यू रिस्पॉन्ड। तो बड़ा इंटरेस्टिंग था। तो उससे ये होता है कि अभी जैसे मैं आपके सामने बैठा हूं, मैंने कोई तैयारी नहीं की, लेकिन मुझे पता है कि जो मेरे को आता है, भी मैंने इसलिए आपसे दोनों से चेक किया और सर से भी पूछा था कि डू यू वॉन्ट द ओनली द टेक्स्ट ऑफ द गवर्नमेंट जो वो कह रहे हैं उसके हिसाब से क्या होना है, या प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन क्या है। तो आई वॉज गिवन दिस इम्प्रेशन कि हमें जो प्रैक्टिकल उसका इम्प्लीमेंटेशन थिंग है उस पर मेरी जो व्यू है वो शेयर करना, तो मैंने कहा चलिए हम ये बात शेयर करते हैं। तो ये सारे करने के बाद जो नेचुरल चीज निकलती है वो कैप्चर करते हैं, एंड देन दे नो कि हु यू आर रादर देन हु यू आर ट्राइंग टू यू नो सॉर्ट ऑफ पोजीशन, क्योंकि जो आप पोजीशन करोगे वो नकलीपन है, वो कभी ना कभी वो सामने आ जाएगा। बट इफ यू हैंडल समबडी डे इन डे आउट इन डिफरेंट सिचुएशंस, कोई प्रोवोकेशन की सिचुएशन है, कुछ एकदम अलग तरह की सिचुएशन है, एंड इफ योर रिस्पॉन्स विच इज कंसिस्टेंट, देन दैट इज द रियलिटी। और बच्चों को हमें यह भी बताना है वॉट इज रियली रियल इन लाइफ, वॉट इज दैट विच विल बी टेकन अवे फ्रॉम देम। जैसे आजकल बच्चों को बहुत ही लालच रहता है कि मनी मिल जाए जी, पोजिशन है, ब्रांड नेम है, ये सब मिल जाए। कई जो है बहुत ज्यादा रिलेशनशिप फोकस हो जाते हैं, नहीं बस वो यहाँ पे लड़की भी मिल जाए या लड़का मिल जाए, शादी भी हो जाए। तो हर एक के अलग अलग एस्पिरेशंस हैं, और उनको हमें ध्यान में रखते हुए वी हैव टू मेक अ ब्रॉडर स्ट्रैटेजी, इंटरेस्ट ग्रुप टाइप हम बना लें कि जैसे मतलब ये स्टूडेंट है ये खाली यहाँ पे डिग्री लेने आया है, आई है, और इसका एम है यहाँ से डिग्री लेके शादी करना, तो उनके लिए एक अलग तरह का कोहोर्ट बना सकते हैं। कुछ को विदेश जाना है उनके लिए बना दें, कुछ को मान लो आईएएस आईपीएस बनना है उनके लिए अलग बना दें, अरे कुछ को एंटरप्रेन्योर बनना है, कुछ को सोशल एंटरप्रेन्योर बनना है,
और उनके लिए हम फोकस तरीके से काम करें, एक तो ये बात है। उनमें इफेक्टिव मेंटरिंग करें, उसमें हम अपने जो एलुमनस हैं उनको भी जोड़ें, कुछ सीईओ लोगों को ऐड करें, वाइस प्रेसिडेंट को, कुछ गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को भी। आजकल मैं आपको बताऊँ गवर्नमेंट ऑफिशियल्स आर ऑल्सो नाउ गेटिंग वेरी ओपन, वो भी आजकल इंटर्न्स लेने लगे हैं क्योंकि उनको पता है कि इफ दे आर गोइंग इन दैट रट ऑल द टाइम दे मे नॉट हैव द इनोवेटिव आइडियाज। मेनी ऑफ माय स्टूडेंट्स आर डूइंग इंटर्निंग इन नीति आयोग एंड दे हैव गिवन सम वंडरफुल सजेशंस। दे वर आल्सो इनवाइटेड बाय पीएम मोदी टू मेक प्रेजेंटेशन टू द पीएमओ। तो हर चीज संभव है प्रोवाइडेड यू बिलीव दैट यू कैन। और ये जो विश्वास है ये टीचर देगा, और टीचर को ये जो विश्वास है वो डीन देगा, और डीन को वाइस चांसलर, एंड ऑफ कोर्स वाइस चांसलर को चांसलर देंगे। और सबसे बड़ी बात क्या है कि जो हमारे अंदर चीज बैठी हुई है उसको हम देख करके अपनी जो सेल्फ इमेज उसको और मजबूत करें। और एक और बात मैं कहना चाहता हूँ, जो हम पढ़ाते हैं आजकल जैसे ऑनलाइन काफी होता है, तो ऑनलाइन में कई बार पता नहीं लगता है कि हम जो पढ़ा रहे हैं बच्चा सुन भी रहा कि नहीं, क्योंकि अधिकतर बच्चे क्या करते हैं ना, अपना वो वीडियो सब बंद कर लिया और बैठे हुए हैं, अब पता ही नहीं बैठे हैं क्या कर रहे हैं। तो उसमें भी बहुत सारे इनोवेशंस की जरूरत है। प्लस न्यू एजुकेशन पॉलिसी ये भी कहती है कि इसमें आप ऑनलाइन नॉलेज बेस बनाओ, जैसे आप देखिए खान अकेडमी है, कोर्स है, उस पर आप लोग कोलैबोरेशन करके यू कैन क्रिएट कोर्सेज एंड यू कैन बी ए ग्लोबल फैकल्टी। और इसके अलावा एक बात और मैं बोलूंगा, इंगेजमेंट उसका मेन रखना, इवेल्युएशन ऑल्सो हैव टू बी वेरी वेरी क्रिएटिव, कि उस रॉट लर्निंग वाली चीज ना हो कि हाँ बताओ जी डिस्क्राइब दिस एक्सप्लेन दिस, नो नो, उनको एंगेज करो अलग अलग वे में, कि बच्चों को बताओ भाई तुम ये बढ़िया सी वीडियो, इस छोटा सा वीडियो बनाओ, उसको तुम यूट्यूब में डालो, शोभित यूनिवर्सिटी उसमें टैग करो और देखो कितने लाइक आते हैं, कितना उसका सोशल इम्पैक्ट होता है। तो इससे क्या हो रहा है कि विन विन सिचुएशन है, कि शोभित यूनिवर्सिटी का भी ब्रांड आपका आगे फ्लैग बढ़ रहा है और उसके साथ बच्चा भी अपने आप में एक आत्मविश्वास उसका पैदा हो रहा है, यस आई कैन। तो बच्चों को हमें बार बार यही देना है। और कई बार फैकल्टी में आपस में थोड़ा सा ये हो जाता है कि देखो इसको कम्युनिकेशन नहीं आता, देखो इसको रिपोर्ट राइटिंग इसकी खराब है, वो उसको हम कैसे मिल करके दूर कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम अकाउंटिंग पढ़ा रहे हैं तो उसमें अगर कोई प्रेजेंटेशन है, सो आई नॉट ओनली जस्ट जज हिम और हर ओनली ऑन अकाउंटिंग बट ऑल्सो गाइड हिम और हर हाउ टू कम्युनिकेट इन अ इफेक्टिव वे। की प्रेजेंटेशन और वो काम करना खाली एक बिजनेस कम्युनिकेशन की फैकल्टी की जिम्मेदारी नहीं है। तो ये भी हम लोग को चीज देखना है दैट हाउ वी कैन सपोर्ट ईच अदर इन फैकल्टी एंड लाइक दैट। तो देखिए सर मैं तो बोलता रहूंगा, मुझे लग रहा है टाइम मैंने ज्यादा ले लिया है। Then there is a provision has been given, consolidation and restructuring of higher educational institutions. So I want to ask one thing, that what is your take on that consolidation and restructuring on higher education institutions, as well as what should be the roadmap for the effective and proper implementation execution of the NEP 2020, so that the timely and very effective outcome can be generated. So what is your take and the relevance of NEP 2020 with regard to consolidation, implementation, and restructuring of higher educational institutions? So, sir, what is your take? We want to ask this thing. Thank you. देखिए इसका कुछ पार्ट तो मैं कह चुका हूँ, लेकिन जो बच गया है पार्ट वो मैं अभी शेयर करूँगा। इसमें देखिए इशू ये आता है, पहले जो एज रिगार्ड द नंबर्स टीचिंग रिसर्च इंस्टीट्यूशन ऑफ एमिनेंस, वो ठीक है आप उसको बना दो, बट देयर हैज टू बी फ्लेक्सिबिलिटी इन दैट अप्रोच। मान लीजिए एक यूनिवर्सिटी है जिसका क्लास मॉडल है और वो 20 लाख या 25 लाख की फीस ले रही है और उसके लिए 500 या 1000 बच्चा ही काफी है। जैसे मॉडल आप देखिए, उन्होंने कहा कि हम भले ही बच्चे बहुत आ जाएं लेकिन उनका हम 5000 से ऊपर बच्चा नहीं लेंगे। यूनिवर्सिटी को एक वो भी फ्रीडम होनी चाहिए, गवर्नमेंट नहीं प्रिस्क्राइब कर सकती कि साहब आप 3000 नहीं हुए तो आप ये मर्ज हो जाओ, क्यों हो जाओ मर्ज। तो आई हैव अ वेरी क्लियरिटी ऑन दिस पॉइंट। अगर प्रमोटर है वो कह रहा है कि हम हर साल अपनी यूनिवर्सिटी से 500 वर्ल्ड लीडर निकालेंगे जो चमक के, किसी को पुलिटजर प्राइज, किसी को नोबेल प्राइज, किसी को मैग्सेसे अवार्ड मिलेगा, तो दैट काइंड ऑफ विजन प्रमोटर एंड द यूनिवर्सिटी एवरीबॉडी हैज, गवर्नमेंट हैज नो बिजनेस टू से कि साहब आप 3000 करो। करेक्ट।
स्मॉल इज ब्यूटीफुल, कहते ना लिली ऑफ अ डे इज फेयर फॉर इन में, यानी कि सब हरेक आदमी को ओक बनने की जरूरत है कि खड़े हैं हजार साल, क्यों खड़े हैं, जब तक है तब तक खुद को भी खुशी दें और दूसरों को भी खुशी दें। अब अगली बात आती है इनके जो रिस्ट्रक्चरिंग और कंसोलिडेशन की बात है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है, इसकी बहुत ही ज्यादा जरूरत है, लेकिन गवर्नमेंट ने अपनी पॉलिसी में कोई इसमें बारे में मेंशन नहीं किया है, दे हैव नॉट मेंशन एट ऑल, ये एक बहुत बड़ा लैकुना है। अब इसमें मैं बताऊं कि जो कुछ एजुकेशन एडवाइजिंग कंपनीज हैं, एक एजुकेशन एडवाइजिंग कंपनी मैं भी जुड़ा हुआ हूं, तो उसमें होता क्या है, हमारे पास कई बार ये चीजें आती हैं कि साहब हमारे पास ना स्टूडेंट नहीं आ रहे हैं और नंबर डाउन हो रहा है, अभी यूनिवर्सिटी या इंजीनियरिंग कॉलेज की कई बार बात आती है कि बंद करने की कगार पे पहुंच गए, पहले भी फार्मा कॉलेजेस थे ये सब था, तो उसके लिए जो रिक्वायर्ड चीज है वो ये कि यू नीड टू हैव गुड एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेटर्स, एंड द एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेटर डज नॉट मीन दैट समबडी हु ओनली नोज व्हाट आई कैन से ओनली द टीचिंग एंड द रिसर्च पार्ट, बट समबडी हु कैन यू नो इंस्पायर अ ग्रुप, कैन क्रिएट अ विजन विच इज नॉट कमिंग फ्रॉम, जैसे आपका एक बोर्ड हो गया व्हाइट बोर्ड, उसमें सबने ये क्रॉस क्रॉस लगा रखा, ये नहीं संभव ये नहीं संभव, तो आपके पास जगह कितनी बचती है ऑपरेट करने के लिए, बहुत ही कम, अरे इससे ना मिलो, अरे ये तो हमें पसंद नहीं करता है, अरे नहीं नहीं इसने तो मुझे पिछली बार नो बोल दिया था, अरे ये तो ठीक नहीं आदमी है, अरे बेटे तो हम देखें अपनी जिंदगी में भी हम किस तरह से जीते हैं, बच बच के चलते हैं, तो उसके लिए आवश्यकता किस बात की, उस पूरे बोर्ड को मिटा दो पहले, पूरा ब्लैंक कर दो, और फिर वहां पे जो क्रिएट करना हो क्रिएट कर लो। इन द सेम वे जो यूनिवर्सिटी अगर मान लीजिए है या जो इंस्टीट्यूशन है नहीं चल पा रहा है, इट इज ऑल्सो रिजल्ट ऑफ पुअर मैनेजमेंट, ये कोई मार्केट फोर्सेस की बात ही नहीं है, लेट मी टेल यू वेरी प्रैक्टिकली, क्योंकि अगर आप जैसे कॉर्नल को देखें, एकदम एक कोने में बनी हुई है, लेकिन फिर भी पूरा यूनिवर्सिटी सिटी बन गया, सब चीज हो गया, क्योंकि यूनिवर्सिटी एक जो चमकती है उसके आस पास का जो सिटी है वो भी एक बहुत जबरदस्त तरीके से ग्रो कर जाता है, तो इसीलिए यूनिवर्सिटी सिटी के कॉन्सेप्ट ये सारी चीजें बनी थी। तो आवश्यकता इस बात की है कि जो रिस्ट्रक्चरिंग की बात है तो गवर्नमेंट को रिस्ट्रक्चरिंग के ऊपर कोई व्हाइट पेपर टाइप लाना चाहिए, और जिन लोगों ने इस तरह का काम किया हुआ है उनसे राय लेनी चाहिए, और जिन्होंने एजुकेशन ट्रांसफॉर्मेशन पे काम किया हुआ है अलग अलग की संस्थाओं, जैसे मेरा आप देखिए मुझे इस तरह का एक्सपीरियंस क्यों है, क्योंकि मैं कहीं पे जैसे IMT में तो मैं रहा 11 साल, उसके बाद मेरी आमतौर में स्टिंट 3-3 साल की रहती है, मैं जाता हूँ बढ़िया काम करता हूँ, नई चीज जो सीखने वाली होती है सीखता हूँ, अगर डिफिकल्ट सिचुएशन भी आती है उसको मैं देखता हूँ किससे मेरे को सीखना क्या है, एंड देन आई बिकम अ बेटर ह्यूमन बीइंग, देन आई मूव ऑन, दैट हैज बीन माय स्टाइल। मुझे एक बात याद आती, जब सुनील गावस्कर रिटायर हो रहे थे तो हर आदमी ने उनसे पूछा कि भाई व्हाई आर यू लीविंग, उन्होंने कहा दैट इज व्हाई आई एम लीविंग, रादर देन दे आस्क व्हेन आर यू लीविंग, तो आप ऐसे समय पे छोड़ेंगे जिसमें लोग कहें कि व्हाई आर यू लीविंग, व्हाई आर यू लीविंग, राइट सर। तो आप क्रेडिट बैलेंस अपना अच्छा जनरेट करें तो जहां भी है हर जगह आप वेलकम रहेंगे, और आप लोगों के दिलों में रहें, लोगों के साथ प्रेम मोहब्बत अच्छे से काम करें, जैसे हम लोग पहले वाली यूनिवर्सिटी में हम लोग शुरू करते थे मॉर्निंग में लाफ्टर योगा एंड मेडिटेशन इन द मॉर्निंग, फिर जब शाम को जाते थे तो हम लोग साथ में फिर क्लीनिंग करते थे बैठ के, जैसे मान लो आज हमने किसी दिन गुस्से में आ गया, दुबे जी को डांट दिया, अरे दुबे जी आप कुछ काम हम नहीं करते, दुबे जी बेचारे नाराज हो गए, मतलब मन में लगा इतनी मेहनत करने के बाद भी कि पंकज जी कैसे आदमी, तो शाम को जब आप जाएंगे उसके पहले मैं आपसे क्षमा मांगूंगा, अरे भाई दुबे जी गलती हो गई थी उसमें, गुस्से में था, प्लीज डोंट माइंड यार, तो इससे क्या हुआ वो चीज धुल गई अपना, फिर से हम लोग दोस्त बन गए, बिकॉज आई डो नॉट नो वेदर आई एम देयर टुमारो और यू आर देयर टुमारो, and when you go in an upset mind, when you go to the family, how will you react with your wife, how will you deal with your children, to ek jo heart capital hai bahut hi zaruri hai, aur moral authority is more important than the formal authority, ye sab cheeze bhi governance mein zaruri hai, lekin aam taur par academic leaders ko dekhenge unka dikhta hai, you know who I am, you know I have done PhD, I have got 20 patent, I am this, I have written with Nobel laureate. अरे भाई लिखा ठीक है, क्या फर्क पड़ता है? ये कई बार गवर्नमेंट सिस्टम वाले लोग आते हैं कहते हैं, you know, I was in IIT, I did this, I did that.
अरे मतलब की फर्क पैंदा आज क्या कर रहे हो भाई व्हाट वैल्यू आर एडिंग टुडे इन दिस वेरी मोमेंट दैट मैटर्स हाँ वही वही मैं कह रहा हूं तो अगर आदमी फोकस करे कि आई एम एडिंग वैल्यू आई एम मेकिंग बिग इंपैक्ट फॉर माय इंटायर इकोसिस्टम और कंसोलिडेशन इन सबको लेके व्हाइट पेपर आना चाहिए और उसके साथ में जैसे मान लो इंडस्ट्री के लिए जैसे BIFR टाइप बना था तो गवर्नमेंट को इस तरह का सिस्टम एक बनाना चाहिए कि जिसमें जो इंस्टीट्यूशनल स्ट्रेस में है उनको हेल्प चाहिए कई देखो मैं आपको बताऊं एक जैसे आपने सुना ना आम आदमी पार्टी है ना दिल्ली में उसका राज है तो उसी तरह एजुकेशन में भी एक आम आदमी पार्टी होती है AAP A फॉर एडमिशन A फॉर एकेडमिक एंड P फॉर प्लेसमेंट तो ये AAP होता है और जिसने इस छोटे से मॉडल को मास्टर कर लिया कि बढ़िया एडमिशन आ रहा है यानी कि मैट की गंगा सूख गई गंगा तो होती नहीं वो तो बरसाती नदी होती है कैट की गंगा ले आओ बढ़िया वाली बच्चे आ रहे हैं 90-95% नंबर लिए हुए बच्चे घूम रहे उनको एडमिशन नहीं मिल रहा है अगर वो बच्चे आपको वैल्यूएबल समझ रहे हैं तो आपको तो फिर एडमिशन लाइन लग गई बट व्हेन दे कम टू यू व्हाट वैल्यू यू डिलीवर टू देम एंड देन व्हाट काइंड ऑफ प्लेसमेंट एंड अदर थिंग यू गिव टू देम तो इन चीजों को देखते हुए एंड कंसोलिडेशन में यू क्रिएट दोज स्ट्रक्चर्स द पीपल हु आर प्रोवाइडिंग डिजिटल मीडिया एंड मार्केटिंग एडमिशन सपोर्ट एकेडमिक ट्रांसफॉर्मेशन स्पेशलाइज सर्विसेज फॉर यू नो NAC NIRF रैंकिंग H इंडेक्स इंप्रूवमेंट G इंडेक्स इंप्रूवमेंट आपका जैसे जर्नल है बहुत अच्छा है क्योंकि मैं पिछली बार यही सजेशन दे के आया वाई डोंट वी लिस्टेड थ्रू सेज और स्प्रिंजर एंड मेक इट UGC एंड मे बी स्कोपस ABDC रैंकिंग सो दैट यू आर एबल टू गेट मोर पीपल कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू योर जर्नल तो एवरीथिंग यू नो यू नीड टू थिंक इन अ डिफरेंट वे कि हम ये कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं तो अकाउंटिंग में ये होता ना कि why एनालिसिस कि हम ये कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं तो श्रीकांत जी पूछ रहे हैं कि इंडियन गुरुकुल सिस्टम मस्ट ऑल्सो बी अडॉप्टेड हाँ बिल्कुल होना चाहिए लेकिन इन अ मॉडर्न वे विद अ प्रॉपर साइंस एंड टेक्नोलॉजी लगा करके प्रॉपर और उस पर दुबे जी कोई क्वेश्चन इस अब क्वेश्चन ले लें क्या आपको सुनना इतना अच्छा सर मेरा एक छोटा सा क्वेश्चन है क्योंकि अगर हम बात करें नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की तो जैसे आप सहमत नहीं है तो कुछ पॉइंट्स पे शायद मैं भी सहमत नहीं हूँ उसे अंग्रेजी की तरह से पढ़ना और जो एब्स्ट्रैक्ट निकल के आया आपने इतने सरल शब्दों में हमारे सामने रखा वंदनीय है सर बहुत आपको मैं इसकी मतलब ये प्रशंसा नहीं है लेकिन ये बड़ा अच्छा है कि हम 3 दिन से सेमिनार सुन रहे हैं तो मैं जानना चाहता था एग्जैक्टली कि व्हाट अबाउट बेसिक्स नेशनल एजुकेशन पॉलिसी सेज तो ट्रेन द ट्रेनिंग प्रोग्राम मुझे आपकी बातों से कहीं ना कहीं लगता है कि ये दिस इज मैंडेटरी टू इम्प्लीमेंट नेशनल एजुकेशन पॉलिसी मैं आप मानेंगे सर इस बात को मैं आपकी बात से सहमत हूँ इसमें बात क्या है टीचर के अंदर जज्बा पैदा करना और टीचर बनाना यही सबसे अगर आप समझे एक बात जो इसकी समझ में आ रही है जब टीचर गुरु हो गया जैसे पहले जमाने में गुरु थे गुरु ने बच्चे को ऐसे छू दिया मान लो 200 GB का डेटा ट्रांसफर हो गया कभी और गुरु को प्रेम से उसकी तरफ निहार के देख ही लिया वो हो गया आर यू गेटिंग मी ऐसा नहीं है कि हर चीज संभव आज भी है लेकिन गुरु जो है चाहे वो गुरु रियल फॉर्म में हो या उसने अपने वीडियो ऐसे बना दिए हो क्योंकि देखिए वैसा है कि जो वर्चुअल चीज है जो हाइब्रिड मॉडल है वो तो अब यहाँ पे आके रहेगा अब हम उसके लिए कितनी जल्दी तैयार होते हैं वो हमारे ऊपर है और एक टीचर अपने लेवल पे मैं आपको बताऊं टीचर पूरे संसार को हिला सकता है क्योंकि लोग कहते हैं सब राजा की पूजित तो प्रशंसा उसके खाली घर में ही होती है अपने राज्य में पर गुरु पूजते सर्वदा मैं बताऊं मेरे 30 साल करीब हो रहे हैं अकेडमिक में और मेरे स्टूडेंट ऑल ओवर वर्ल्ड बहुत मजा आता है जहां जाओ FBA किसी के स्टेटस बदलो आई एम इन दिस कंट्री और मुझे खूब मिल सर आई एम आल्सो हियर यू जॉइन माय डॉटर इज टर्निंग 4 टुमारो जॉइन द बर्थडे पार्टी तो ये जो आनंद है किसको मिलता है आपने कहानी सुनी भी होगी कि भाई पहले एक बार एक IAS रिटायर हुआ है गुरुजी रिटायर हुए IAS को रिटायर होने के बाद कोई कुछ नहीं आया क्योंकि भाई कुर्सी चली गई
एग्जैक्टली गुरु की होती है हार्ड कैपिटल, गुरु ने लेकिन अपना काम गुरु वाला किया है तो उसके लिए हर चीज संभव है। और आगे चल के टाइम ऐसा भी आता है कि वो ऐसी स्टेज में आ जाता है गुरु की जो कहते हैं कि चाह मिटी चिंता मिटी मनवा बेपरवाह, और जिनको कुछ ना चाहिए वो शाहन के शाह। एग्जैक्टली वंडरफुल सर। तो वो आ जाता है तो उसके बाद जो बोलता है सब उसका एकदम फ्लो में चीज निकलती है और बच्चे आपको देख के इंस्पायर होते हैं और एक वर्चुअल साइकिल में आप चले जाते हैं। Thank you so much, sir. Thank you so much, sir. And it was really a very articulated and wonderful session. और बड़ी ही simplicity और simple words में आपने जो उसको पूरा open किया NEP 2020 को और उसके consolidation और institutional restructuring. And if I conclude this session, what I perceived that you have detailed elaboration has given, तो structural restructuring और consolidation of institutions से पहले I think we have to work on the execution part of NEP 2020 ki uska kaise effective implementation ho ki Bilkul. There should be a structure for implementing the national education policy 2020 in an effective manner, and then after consolidation and restructuring and other later things can be taken into consideration. So first government needs to be establish a structure for implementing the national education policy, because if execution fails then there will not be the outcome can be generated. So I think restructuring is necessary, consolidation of higher education institutions is necessary, but before the necessity of restructuring and consolidation, proper implementation, there should be a roadmap. So we have too long journey to travel. अभी हमें बहुत लंबी एक यात्रा करनी है कि कैसे उसका इम्प्लीमेंटेशन हो, उसके लिए एक स्ट्रक्चर हो, देयर मस्ट बी एस्टैब्लिशमेंट्स टू इम्प्लीमेंट द एनईपी 2020 एंड देयर मस्ट बी सम एक्सपर्ट्स एंड एमिनेंट एक्सपर्ट्स रिगार्डिंग दैट। सो गवर्नमेंट शुड लुक इनटू इन दैट इशू। आई थिंक व्हाट आई परसीव दैट यू हैव गिवन अ डिटेल्ड प्रेजेंटेशन ऑन दैट। So and sir, आपका बहुत धन्यवाद, आपने बहुत अच्छे से बात को समराइज किया। थैंक यू सो मच। एक बात ही कहता हूँ, अगर आप मुझे एक मिनट टाइम दें। राइट सर, श्योर सर। कहूंगा दुबे जी कि गवर्नमेंट तो जब करेगी तब करेगी, हालांकि इस गवर्नमेंट ने फिर भी चीजें तेज हो रही हैं, लेकिन अगर गवर्नमेंट नहीं भी कर रही है तो हमें किसी ने नहीं रोका। यस सर, यस सर, वी कैन डू दैट। हम हमें अपनी इफेक्टिव टीचिंग लर्निंग, हमें सिस्टम को रिस्ट्रक्चर करना। अब जैसे पुराना एक तो यूजीसी आईसीटी क्या कहती थी, हमारी जो वैल्यू डिलीवरी मैकेनिज्म है उसको हमें कैसे ठीक करना है, हाउ वी हैव टू क्रिएट ई गवर्नेंस मॉडल, हाउ वी हैव टू लिंक एवरीथिंग ऑन मोबाइल। बच्चे को कोई भी डाउट कुछ है, खर्च उसने किया, उसमें टर्न अराउंड टाइम आ जाए, सारी चीजें आ जाए। आर यू गेटिंग मी? फिर ये जैसे सेशन प्लान बना हुआ है, सेशन प्लान में सेशन प्लान में क्या है कि जैसे ये केस, ये स्टडी मटेरियल जिसमें ये पढ़ के आना है, तो उसका भी ट्रैकिंग टेक्नोलॉजी मोड वो काम होता है, प्लस बच्चों से डायरेक्ट कनेक्ट ऑफ द डीन एंड द वाइस चांसलर एंड द टीचर, सो दैट यू नो कि व्हाट यू आर प्लानिंग, इज इट हैपनिंग ऑन द ग्राउंड, प्लस बच्चों के आउटकम, हाउ दे आर मूविंग। जैसे कंपनी में सीईओ क्या करता है, सीए के नंबर देखता है, चारों चीज देखता है ना, लर्निंग एंड ग्रोथ, फिर होता बिजनेस प्रोसेस। Had network issue. I think there was network issue. Sir is disconnected. So, anyways, thank you very much, Professor Dr. Pankaj Gupta ji, for sharing his valuable time and giving a detailed presentation. And I extend my sincere thanks to join us. And thank you, Professor Dr. Tarun Sharma sir, and all the audience to joining us. Thank you very much. And now today's session comes to an end. Thank you very much. Thank you, Somsar sir. Thank you. I think he is there again. Yeah, yes, sir. Yes, Pankaj sir, I am audible. So I think there is a network issue, I think. Just ping him on the mobile phone and say thanks. Okay. So thank you all for one and all for joining us and listening us. Stay tuned for the next session tomorrow sharp at 4 p.m. Thank you. Now the today's session has ended. Thank you.